दोस्तों, मैं हूं भरत सिंह सोनी। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक नई वीडियो। हमारे पास आई है BMW X1। ये रिमोट है उसका, और ये उसका रिमोट का गाड़ी का स्टार्टिंग का है। इसमें प्रॉब्लम आ रही है कि ये ढंग से प्रॉपर वर्क नहीं करता, गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, ना लॉक होती। और ये इसका पुश बटन स्टार्ट है, इसको हम रिपेयर करेंगे। और ये इसका स्टीरियो हम इसे रिपेयर करेंगे। चाबी इसमें अटकती नहीं है, ये बाहर आ जाती है, उसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, इग्निशन नहीं आता। इसको हम रिपेयर करेंगे खोल के, और इसको ऐसा करेंगे कि ये प्रॉपर पहले की तरह वर्क करे। नहीं, ये पहले चाबी अटकती नहीं थी, इसमें ऐसे ही बाहर आ जाती थी। हमने इसको रिपेयर कर दिया है, अभी प्रॉपर वर्क कर रही है।